हेलो दोस्तों, हमारे चैनल भक्त संवाद में आपका स्वागत है। आप सभी को दीपों का उत्सव दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। सभी लोग सुखी, समृद्ध, स्वस्थ हों, यही प्रार्थना ईश्वर से करती हूँ। दीपावली 5 दिनों का त्योहार है जो धनतेरस से शुरू होता है। धनतेरदशी, नरक चतुर्दशी, दीपावली, लक्ष्मी पूजा, गोवर्धन पूजा और भैया दूज। आज हम लोग धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी की कथा सुनते हैं। धन्वंतरी भगवान को आयुर्वेद का जनक और देवताओं के वैद्य कहा जाता है। दीपावली से 2 दिन पहले धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी का जन्म हुआ था। इसी कारण इस दिन को धन्वंतरी जयंती भी कहा जाता है। बहुत समय पहले जब देवता और असुरों के बीच लगातार युद्ध हो रहा था, तब सभी देवता अत्यंत दुर्बल हो गए। शक्ति प्राप्त करने के लिए उन्होंने भगवान विष्णु की शरण ली। भगवान विष्णु ने कहा, यदि देवता और असुर मिलकर क्षीर सागर का मंथन करें तो अमृत प्राप्त होगा, जिससे सब अमर हो जाएंगे। इसलिए देवता और असुर ने मिलकर मंदराचल पर्वत को मथनी और बासुकी नाग को रस्सी बनाकर समुद्र मंथन किया। समुद्र मंथन से निकले 14 रत्न। समुद्र मंथन के दौरान कई दिव्य वस्तुएं रत्न निकले, जैसे लक्ष्मी जी, ऐरावत हाथी, कौस्तुभ मणि, कल्प वृक्ष, कामधेनु गाय, पारिजात वृक्ष, अप्सराएं, चंद्रमा, हलाहल विष आदि। जब विष निकला तो भगवान शिव ने उसे पी लिया और अपने कंठ में रख लिया, तब नीलकंठ कहलाए। अंत में समुद्र मंथन से भगवान धन्वंतरी निकले। उनके हाथ में अमृत का कलश था। वे 4 भुजाओं वाले थे और अत्यंत तेजस्वी रूप में प्रकट हुए। उन्हें देखकर देवता असुर दोनों प्रसन्न हुए, लेकिन असुरों ने अमृत कलश छीन लिया। तब भगवान विष्णु ने मोहिनी का रूप धारण किया और छल से देवताओं को अमृत पिलाया। भगवान धन्वंतरी को आयुर्वेद का प्रवर्तक माना जाता है। उन्होंने मनुष्य को आयुर्वेद शास्त्र की शिक्षा दी, जिससे रोगों का निवारण होता है और जीवन स्वस्थ होता है। उनकी पूजा करने से स्वास्थ्य, दीर्घायु और धन की प्राप्ति होती है। धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा का विशेष विधान है। हम लोग इस दिन तांबे, चांदी या सोने का बर्तन खरीदते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन धन्वंतरी जी की पूजा करने से रोग और मृत्यु से रक्षा होती है तथा जीवन में स्वस्थ, समृद्धि और सौभाग्य की वृद्धि होती है। धन्वंतरी मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो भगवते वासुदेवाय धन्वंतरे अमृत कलश हस्ताय सर्वमय विनाशनाय त्रैलोक्यनाथाय श्री महाविष्णवे नमः।